तो दोस्तों महत भाई का और मुआज भाई का ट्रैक्टर भाई साहब अलग रहते हैं, लेकिन मेरा ट्रैक्टर जो है महत भाई के ट्रैक्टर से लेता है टक्कर है। महत भाई अब देखते हैं कौन सा ट्रैक्टर लड़ेगा। महत भाई का ट्रैक्टर लेकर गट्ठे यानी महत भाई देखो उसने गट्ठे भरी लिए हैं यहाँ पर, अभी गट्ठे लेकर आगा। तो चलिए शुरू करते हैं। महत भाई कह दो। तो दोस्तों महत भाई का और मुआज भाई का ट्रैक्टर की टक्कर होने वाली है। हाँ वाह वाह, अटक गया था और अटक गया था। वाह ओए रे, महत भाई ने निकाल दिया था नहीं। लो भाई महत भाई आ जाओ, लड़ाई करेंगे। मेरा ट्रैक्टर तिजाई में है। अच्छा चलो भाई बाबा आओ लेके आओ। अटकाए अटकाएगा बेटे, मेरे ट्रैक्टर निकाल देगा। नारा बेटे है क्या कह रहा है महत बाबा, क्या कह रहा है तू? टाइप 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 डांट रहा है। अरे बाबा बाबा ट्रैक्टर ने मार लिया भाई महत के ट्रैक्टर को। वाह चलो बाबा। अरे बेटे मेरा ट्रैक्टर तिजाई में। और भाई बाबा ने खींच लिया मेरा ट्रैक्टर। यार मेरे ट्रैक्टर की ये लाइट निकल जाती है यार, ढीली कर दिया आपने मेरे ट्रैक्टर की लाइट। चलो भाई बाबा। अरे भाई फिर से मिट्टी भरोगे क्या यार? बार बार मिट्टी नहीं भरो भाई, अब की बार जो है ना इन गट्टों को लेकर चलियो। ले भरो जल्दी जल्दी भरो महत भाई, भरो भरो तेजी से। ये लो भाई महत भाई लो भरो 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 लो, बस इतनी काफी है। चलो भाई महत भाई चलो। ये बाबा आओ लेके आओ, लो बाबा तुम ये रख लो। अरे बाबा ने टक्कर मार दी। नहीं बाबा नहीं नहीं नहीं, चलो रन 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 रन। चलो बाबा लो तुम केले पकते, केले केला रख लो, केला रन। चलो भाई लेके चलो रन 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 रन। चल बाबा रन रन। अरे महत तेरा ट्रैक्टर तो गिट्टे लेके जा रहा है, यही पटका दो भाई, बस बस बस। रन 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 बस रन। मेरा ट्रैक्टर निकाल दे गाड़ी। बेटे तेरा ट्रैक्टर तो खुद निकाल दिया। हाँ बाबा तेरा अटक गया। अरे यार तेरा तो हर बार यही टकता है। वाह महत भाई का बाबा का ट्रैक्टर जो केले के पत्ते ले जा रहा है। चलो भाई रन रन केले छिलके। निकल गया निकल गया निकल गया, बाबा का ट्रैक्टर निकल गए भाई। चलो भाई महत भाई के ट्रैक्टर पास चलते हैं। वाह ओफो महत भाई क्या बना रहे हो गिट्टों से? हाँ और अब बेटे, अरे भाई तीनों ट्रैक्टर देखो। वाह क्या बात है यार, कितने। अरे वाह मेरे ट्रैक्टर क्यों हटा रहा है? ओके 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 छोड़ दे छोड़ दे। अरे सारे मेरे ट्रैक्टर अटकाएगा क्या? मैं चढ़ाता हूँ। अरे मेरा ट्रैक्टर तो खाली अटक गया। अच्छा बाबा तो अपना ट्रैक्टर चला। हेल्प हेल्प मी हेल्प हेल्प हेल्प, जल्दी निकालो ट्रैक्टर, ट्रैक्टर को जल्दी आओ। महत भाई लाओ यार रन। चलो बाबा तुम निकालो यार, आ जाओ निकालिए ट्रैक्टर, पापा ट्रैक्टर निकालो यार। चलो भैया बाबा के ट्रैक्टर में बहुत ताकत है भाई। महत भाई बाबा ट्रैक्टर कम मत समझना है भाई। वाह बाबा तेरा ट्रैक्टर बड़ा जबरदस्त है यार, मानना पड़ेगा यार तेरे ट्रैक्टर को तो यार। और अब बेटे महत इसके ट्रैक्टर ने तो मान लिया यार। हाँ यार वाह बाबा क्या कर रहा है भाई तू?
वाह गजब यार, मजा आ गया तेरे ट्रैक्टर में तो यार। अरे मेरे ट्रैक्टर में, मेरा ट्रैक्टर उठा के लेके महद यार, बचाओ बचाओ, हेल्प हेल्प। अरे चोरी कर रहा है क्या? अच्छा, अरे अरे अरे, ढकेल दिया ढकेल दिया ढकेल दिया ढकेल दिया, साले बुड्ढे में ट्रैक्टर धकेलता है टूटो। अरे भाई महद ने छीन लिया मेरा ट्रैक्टर, अब मैं महद भाग ट्रैक्टर चलाऊंगा फिर। वाह महद भाई यार, तुम्हारा ट्रैक्टर तो बहुत बड़ा है यार। थैंक यू बेटा, थैंक यू थैंक यू। रन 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 रन, फिर से अटक गया यार। हेल्प हेल्प प्लीज हेल्प हेल्प। अरे हाथ से निकाल दे तूने ट्रैक्टर यार, अपने ट्रैक्टर से निकाला कर बेटा। रन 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 रन, लाओ बाबा, रन रन रन, लाओ निकालो, रन चलो, लाओ तुम मिलाओ बाबा, हटाओ हटाओ चलो। चलो निकालो, हाँ ठीक ठीक, चलो आओ निकालो, रन रन रन। और अब बेटे ट्रैक्टर निकाल दिया पापा का तुमने, थैंक यू यार महद भाई, थैंक यू सो मच। है बेटा, और फिर से निकालोगे? वाह महद भाई की ट्राली तो देखो यहाँ पे निकली पड़ी है, गत्ते लेकर आई थी ट्राली इसकी। हाँ बेटा पकड़ लेगा तू? अच्छा चलो चलो चलो, रन यार बेटे, तेरा ट्रैक्टर तेजाई में यार, आजा बेटे लड़ागा, चल बेटे आजा। सालो मेरा ट्रैक्टर गिरा दिया महद ने यार अपने ट्रैक्टर से। अब तो भाई मैं, क्योंकि मेरा ट्रैक्टर था ना वो पहले। ए बाबा, महद के ट्रैक्टर को मार लिया क्या अहमद भाई? हाँ तूने मेरे ट्रैक्टर को मार लिया यार, क्या करेगा अब तू? मेरा ट्रैक्टर संभलवा के दे यार। यार हेल्प हेल्प मी, हेल्प हेल्प हेल्प। और महद भाई ने देखो अपनी ट्रॉली यहाँ पे रख दी है, देखो भाई साहब बहुत चालाक लड़का है। बाबा का ट्रैक्टर देखो ये छिलके लेकर आया था केले के, और बाबा ट्रैक्टर ये खड़ा आराम कर रहा है। बाबा का ट्रैक्टर बहुत आराम करता है। बाबा यार भाई साहब ने सब कुछ निकाल दिया, देखो तो यार सही कर दे यार, वेरी गुड, थैंक यू यार दोस्त बाबा, तू तो बहुत काम का लड़का है यार। अरे अरे साले गिरा रहा है क्या? अरे मिस्त्री बन गया तू अहमद भाई, मिस्त्री बन गया क्या? अरे बोल तो जा, मिस्त्री बन गया क्या? अरे वेरी गुड बाबा, तू ही मिस्त्री है क्या? है? अरे दोनों मिस्त्री हो गया। चलो बेटा अब तुम्हारी मेरी रहेगी, अब आ जाओ बेटे जरा। अच्छा तेरा वाला ये ला, मेरा ट्रैक्टर सही हो गया, अब लाओ रन रन रन। चलो भाई अब क्यों नारूंगा बेटे, गलत समझ रहा तुम हाथ। अरे दोनों जने में ट्रैक्टर को पछाड़ रहे हैं। अरे सालो, अरे बुड्ढे क्या कर रहे हो? अरे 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 अरे, हटा लो, चल माता आजा। हो गई लड़ाई, हो गई लड़ाई, हो गई। रन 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 मेरा ट्रैक्टर सही कर दिया तूने, थैंक यू यार ट्रैक्टर सही करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मत भाई दोस्तों कहते लाइक करो, बाबा तुम कहते, बाबा तुम कर लाइक और बनाएंगे।